वो एक आम सी शाम थी। बारिश हल्की थी और सड़कें खाली। एक छोटा कुत्ता अकेला सड़क पार कर रहा था, शायद अपने घर लौट रहा था, लेकिन किस्मत ने उसका साथ छोड़ दिया। एक तेज रफ्तार गाड़ी और फिर सिर्फ सन्नाटा। दूर खड़ा था एक नन्हा खरगोश, उसकी आंखों में डर, दिल में दया। वो दौड़ा, भीगता हुआ, काम पता हुआ, उस बेबस जानवर के पास पहुंचा। वो उसे बचा नहीं सका, लेकिन उसे अकेले मरने नहीं दिया। सुबह हुई, सूरज की पहली किरणों के साथ सड़क के किनारे एक